Morning to all of you. So as you can see, we are going to start with chapter number 12, Heron's formula, right? So what is the meaning of Heron's formula? What this formula is? Anji Gurpal? Gurpal, you want to say something? Speak up, unmute yourself, ask your query so that I can proceed. मैम टर्म मांगता है जॉन एमसीक्यू फॉर्म में होगा यस बच्चे स्पीक लाउडली टर्म मांगता है जॉन एमसीक्यू फॉर्म में होगा मेरे को अभी भी आपकी बात नहीं समझ आ रही क्या कह रहे हो आप मैम टर्म वन का एग्जाम एमसीक्यू फॉर्म में होगा टर्म वन एमसीक्यू फॉर्म हां जी हां जी हां जी ओके मैम थैंक यू मैम चलिए चलिए यस एमसीक्यू फॉर्म है तो पीरियड तो लगाने पड़ेंगे बेटे अब ठीक है जो एब्सेंट भी रहते हैं उनको भी ये चीज पता चल जानी चाहिए कि एवरीथिंग इज इम्पोर्टेंट छोटी छोटी बातें जो हम क्लास में बताएंगे और आना भी बोर्ड से या पेपर सो क्लासेस टू अटेंड द क्लासेस इज इक्वली इम्पोर्टेंट राइट चलिए सो हाउ द हीरोज फॉर्मूला हैव बीन डेवलप्ड लेट मी टेल यू यू नो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट area of the triangle in the previous classes we have done that if we are having a triangle right angle triangle se main start karungi say abc in that right angle triangle we are having base and height and one formula for the area we have done this is half into base into height you know this formula this is very much familiar to you people bahut zyada aap isko jante ho pehchante ho aapne bahut bar isko apply kiya hua hai questions mein right then you might have seen such questions in standard 7 in which the triangle is like this and height is given and this is base even then you applied the formula half into base into height right so the second thing where the question is like this even then you have done the formula right teesri baat aapko yaad hoga aapko I don't know ki whether it is told to you or not थोड़ा सा है कहीं ना कहीं हम बता देते होते हैं बच्चों को इन केस ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल इक्विलेटरल ट्रायंगल अगर नहीं याद तो अब याद कर लो हम क्वेश्चंस में इसको निकालेंगे इसको वेरीफाई करेंगे कि कैसे ये आंसर ये आया बट आपने याद रखना है इफ ए इज द साइड ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल देन इट्स फॉर्मूला टू फाइंड इट्स एरिया ये एरिया की फॉर्मूला लिख रही हूं मैं एरिया इज इक्वल टू रूट थ्री बाय फोर इंटू ए स्क्वायर Some of the students they remember it like this: root 3/4 into side square. बच्चे ऐसे भी इसको याद रखते हैं, ठीक है? Root 3/4 into side square. You can remember it like this also. Root 3/4 side square. ठीक है अब बच्चे को सोच रहे हैं कि ये फॉर्मूला कैसे होता है ये हम एक्सरसाइज में डेवलप करेंगे आप इसको लर्न करोगे ऐसे ही राइट फोर इफ वी आर हैविंग आइसोसेलेस ट्रायंगल दैट मींस हुज टू साइड्स आर इक्वल एंड वन साइड इज नॉन इक्वल देन एरिया दिस इज इक्वल टू बी बाय फोर स्क्वायर रूट ऑफ फोर ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर ये भी हम फॉर्मूला डेवेल्प करेंगे बट आई एम जस्ट राइटिंग इट that how to find its how to remember this area this is agar aapke paas a that means equal side and b is side which is non equal to the equal sides then the formula how to write the formula this is non equal side over 4 that means b over 4 sin of square root 4 into square of equal side minus square of non equal side Now one thing might be in your mind that how these two formulas have been developed, right? Suppose चलो फिर भी बच्चे कुछ कहते हैं कि develop को भी छोड़ो हमने याद कर लिया और हम paper में इसके questions जो हैं वो कराए हमने learn किया हुआ है और हम इसके questions को paper में ऐसे ही करके आ गए we have learnt it and we have done the questions of the same using these formulas. ठीक है सपोज आपने ऐसे कर लिया लर्न कर लिया राइट ये भी आप लर्न कर सकते हो फिफ्थ टाइम राइटिंग सपोज देयर इज अ ट्रायंगल हुज ऑल साइड्स आर डिफरेंट एंड हाइट इज नॉट गिवन
What you will do in that case? जब ट्राइंगल में हमारे पास अच्छा हमारा congruency का एक question रहता है मुझे लगता है ना, चलो करवा दूंगी मैं, अब chapter शुरू हो गया anyhow. So you know when we are talking about a triangle whose all sides are non-equal, that means it is a scalen triangle and height is not given. Then how to find the area? फिर area कैसे find करेंगे? This is the thing which has you can say which is the root of development of Heron's formula. Is प्रॉब्लम की वजह से दैट हाउ टू फाइंड द एरिया ऑफ द स्केल एंड ट्राइंगल दैट मीन्स अ ट्राइंगल इन विच ऑल द साइड्स आर नॉट इक्वल इन दैट केस हाउ टू फाइंड द एरिया ऑफ द ट्राइंगल दैट इज प्रॉब्लम राइट गुरपाल एम आई ऑडिबल गुरपाल सिंह एम आई ऑडिबल एम आई ऑडिबल मैं सिर्फ ये पूछ रही हूँ आपसे हाँ जी जे जे सिस्टर्स So this is the problem that how to find the area of the triangle if the sides are not equal. That means scalen triangle. In case of scalen triangle, base is there but height is not there. Then in that case, it was difficult to find the area of such triangle. Just to overcome this shortcoming, one formula is developed that is known as Heron's formula. हीरो लोगों का फॉर्मूला है ये जो लोग हीरो होते हैं ना वो इस क्वेश्चन में कभी भी गलती नहीं करके आते हीरोज फॉर्मूला में और देख लो अपने आप को हीरो कौन कौन समझता है जो अपने आप को हीरो समझता है वो कभी इस क्वेश्चन में हीरोज फॉर्मूला के क्वेश्चन में तो गलती करके आएगा ही नहीं सो आपने इस चीज का ध्यान रखना है कि हीरोज फॉर्मूला मेनली हमारे पास स्केलन ट्राइंगल के लिए डेवेलप हुआ या फिर उन ट्राइंगल्स के लिए अब आप ये भी तो कह सकते हो कि इस ट्राइंगल में कौन सा हाइट गिवन है इक्विलेटरल में और ये जो है आइसोसेलेस है इसमें कौन सा हाइट गिवन है एक्चुअल में मैंने फॉर्मूले आपको पहले लिखवा दिए इक्विलेटरल एंड आइसोसेलेस के इक्विलेटरल एंड आइसोसेलेस का एरिया भी आप एक्सरसाइज में देखोगे हीरोंस फॉर्मूला के थ्रू ही डेवेलप हुआ है वो सारे ट्राइंगल यहाँ पे नेट की प्रॉब्लम आ रही बच्चे कहते हैं आवाज थोड़ी अड़ अड़ के आ रही